हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आई विल हेल्प यू थ्रू आउट योर जर्नी। आज वो 3 सिली मिस्टेक्स देखते हैं जो टाइपिंग को ख़राब कर सकते हैं। और मैं आपको कुछ एग्जांपल बता दूं। मेंस 2021, 2022, 2023 सभी मेंस में ऐसे स्टूडेंट्स रहे हैं जिनके जो मार्क्स थे वो कट ऑफ से ज़्यादा थे, जॉब मिल जाती, लेकिन जो उनकी टाइपिंग है वो उनकी क्लियर नहीं हुई थी एंड दे लूज़ देयर जॉब गई। दिस इज़ द इम्पॉर्टेंस ऑफ टाइपिंग। सिली मिस्टेक नंबर 1। सबसे पहली जो सिली मिस्टेक है वो ये कि जो पैराग्राफ गिवन होता है हमें, इसमें सब कुछ लिखा होता है और यहाँ पर हमें टाइप करना होता है। जब हम ये सारा डेटा यहाँ तक लिखने के बाद जब स्क्रॉल बटन को दबाते हैं, जो ये वाली लाइन होती है, कई बार हम यहाँ पर छोड़ते हैं और एक लाइन और छूट जाती है और हम एक लाइन स्किप कर देते हैं और जब हम लिखेंगे तो वो नई लाइन होगी। इसका मतलब स्क्रॉल बटन दबाने के बाद लाइन स्किप हो जाती है, इसको ध्यान में रखना। और एक लाइन की वैल्यू जो है वो CPT वाली जॉब्स है जिसे हम DEST वाली कहते हैं, जैसे ASO, GST इंस्पेक्टर, ये सारी जॉब जा सकती हैं अगर एक लाइन स्किप हो गई और एरर की जो परसेंटेज है वो इंक्रीज ज़्यादा हो गई तो। सिली मिस्टेक नंबर 2। जैसे सपोज़ करिए यहाँ पर देयर लिखा था और आपने अपनी आंखें नीचे करी कीबोर्ड की तरफ और आपने दोबारा से देखा तो आपको देयर यहाँ पर जो लिखा था वो दिख गया और आपने ये वाला सारा डेटा स्किप कर दिया, बिकॉज देयर यहाँ भी लिखा है और देयर यहाँ भी लिखा हुआ है। काफ़ी स्टूडेंट्स यहाँ से देयर से स्टार्ट कर देते हैं और ये सारा स्किप हो जाता है। ये भी आपको लाइन स्किप करेगा और एरर की जो परसेंटेज है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएंगी। सिली मिस्टेक नंबर 3। काफ़ी बार लोगों से गलती से कैप्स लॉक का बटन दब जाता है जो कि लेफ़्ट में होता है हमारे, और अगर वो कैप्स लॉक ऑन रह गया तो सारा जो हमारा होगा वो सारा अपर केस में टाइप हो जाएगा और वो सारी एरर आएगी और बाद में उसको आप करेक्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए होगा। ये एक बहुत छोटी सी सिली मिस्टेक है, लेकिन ऐसा काफ़ी स्टूडेंट्स का तो हुआ है कि कैप्स लॉक ऑन रह गया, गलती से हो गया और उन्हें दिखा नहीं और वो काफ़ी सारा टाइप कर चुके होते हैं, फिर उन्हें सारा इरेज करके दोबारा से टाइप करना होता है। आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। मैं आपको कुछ और भी बताता हूँ सिली मिस्टेक्स जो कि स्टूडेंट्स का हो जाती है, आप इनको अवॉइड करना पेपर में। टाइपिंग की जो साउंड आ रही होती है लैब में, उनसे स्टूडेंट्स हो जाते हैं, थोड़े परेशान हो जाते हैं। और वो होता क्या है, उस परेशानी की वजह से ना अपनी जो स्पीड है वो इंक्रीज़ कर देते हैं और स्पीड इंक्रीज़ करने की वजह से जो उनकी एरर की परसेंटेज होती है वो इंक्रीज़ होने लगती है। और फिर जब ज़्यादा एरर इंक्रीज़ हो जाती है ना, फिर आप उसको कितना करेक्ट करोगे, उसके लिए भी टाइम चाहिए। तो अपनी जो आप स्पीड मेंटेन करके रख रहे हो ना, उसी पे काम करो। और रही बात टाइपिंग साउंड की, तो टाइपिंग साउंड आप पहले से ही घर से ही प्रैक्टिस करो। जो टाइपिंग साउंड आपके बैकग्राउंड में आती है उसको ऑन करके आप करो। एक छोटी सी मिस्टेक और, काफ़ी स्टूडेंट्स अपने जो फिंगर्स होती है ना वो मॉक टेस्ट में बहुत अच्छे से देकर उनकी जो फिंगर्स होती हैं वो थक जाती हैं। तो ऐसा कुछ स्टूडेंट्स का हो सकता है, ये सबके साथ ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो जिनकी स्पीड थोड़ी कम है
उनके लिए ये थोड़ा ध्यान रखना, बस ये वाला जो पॉइंट है, जिनकी स्पीड कम है, सो दैट ऐसा ना हो कि जो आपकी फिंगर्स हैं वो फटीग वाली कंडीशन आ जाए ड्यूरिंग मॉक टेस्ट, बिकॉज मॉक टेस्ट के नंबर नहीं जुड़ते। जो रियल एग्ज़ाम होगा आपको वो अच्छे से परफॉर्म करना है 15 मिनट्स का। और पैटर्न देख के जाना, पहले मॉक टेस्ट होगा, ठीक है, फिर आपको ब्रेक टाइम मिलेगा, फिर आपका जो एक्चुअल एग्ज़ाम है वो होगा, और फिर सबसे इम्पॉर्टेंट एंड में जो आपके लिए क्वेश्चन होता है उसको आप ज़रूर सेव करना। सेव बटन दबाना मत भूलना, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग।